नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एजुकेशन इंडिया चैनल के एक और फ्रेश वीडियो में। तो अभी हम बात करने वाले हैं आने वाले दिनों के मौसम के बारे में और साथ ही आपको बताएंगे कि आज दिन भर का मौसम एनालिसिस क्या कहता है। जी हाँ, हम मौसम एनालिसिस जो कि आज दिन भर का करने वाले हैं, साथ ही आपको मौसम पूर्वानुमान की जानकारी भी देने वाली है कि आने वाले दिनों के अंतर्गत कहाँ पर कैसी बारिश देखने को मिलेगी, कैसा तापमान और कैसी आंधी तूफान आने की संभावनाएं है। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन इंडिया को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करने के लिए आपके सामने इस वीडियो के ठीक नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साइड वाला घंटी का निशान यानी कि बेल आइकन भी दबा दीजिए। और बेल आइकन को दबाने के बाद अगर आपके सामने कोई ऑप्शन आता है तो उसमें ऑल का ही सेलेक्ट करिएगा, क्योंकि ऑल का सेलेक्ट करेंगे तभी आपको नए नए वीडियो मौसम विभाग से जुड़ी मिल सकेगी। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और उससे पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक तो हमारी मेहनत का फल होता है और शेयर दूसरों तक भी पहुंचा देता है इस वीडियो को। इसलिए शेयर तो ज़रूर ही करिएगा, इस वीडियो को लाइक भी करिएगा। तब वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक करके आपको सभी राज्यों की रिपोर्ट दे देंगे। पहली न्यूज़ बिहार के पटना से आ रही है, यानी कि टोटल मिला के बात बिहार से ही आ रही है, जहां पर आपको बता दें कि जो मानसून 27 जून तक बिहार में पहुंचने वाला था वो 22 जून को ही बिहार में दस्तक दे गया और अब काफ़ी अच्छी बारिश, झमाझम बारिश पटना में भी देखने को मिली। यानी कि काफ़ी अच्छा मानसून और काफ़ी स्पीड से आ रहा है। स्पीड से आ रहा है इसका मतलब एक लॉस भी ज़रूर है कि बारिश इस बार कम देखने को मिल जाएगी। जितने स्पीड से आगे बढ़ेगा उतनी जगहों पर कम बारिश होगी और अगली जगहों पर आती रहेगी। हम आपको बता दें कि पिछले 1-2 दिनों की जो मौसम विभाग की रिपोर्ट वो कहती थी कि राजस्थान में आएगा 15 दिनों के बाद और बिहार में अभी 5-6 दिनों के बाद आएगा। लेकिन हुआ क्या, मौसम विभाग के एकदम उल्टा। जहां पर बताया जा रहा था कि 7 से 8 दिन बाद आएगा मानसून, वहां पर आ गया मात्र 1-2 दिन बाद। जी हम कल की रिपोर्ट की ही बात कर ले तो 27 जून को मौसम बिहार में यानी कि मानसून बिहार में आने की बात कही जा रही थी, लेकिन आज हो गया है 22 जून शनिवार और 22 जून शनिवार को ही बिहार के अंदर दस्तक दे दिया गया। ये आज के बिहार की रिपोर्ट हो गई। अब हम दूसरे राज्य की भी बात कर लेते हैं। तो झारखंड की अगर बात की जाए तो झारखंड में भी मानसून पहुंच गए हैं। कल की रिपोर्ट मौसम विभाग के अनुसार यह कही जा रहे थे कि कल मानसून पश्चिम बंगाल के कोलकाता में था, वहीं अगर दूसरी मानसून की तरफ यानी कि मानसून कई जगह पर है तो वो दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो मानसून कर्नाटक के दक्षिण में था, केरल में था और तमिलनाडु में भी था। वहीं पूर्वोत्तर में भी था, यानी जो 7 सिस्टर्स से अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और जो उधर वाले सिक्किम और मणिपुर, जो भी उधर वाले राज्य जैसे मेघालय, वहाँ पर था। उसके बाद यह अब आ चुका है झारखंड की तरफ से होते हुए बिहार में, यानी कि बिहारियों को काफ़ी अच्छी राहत मिल गई, बिहार वालों को तो मिल ही गई है। अब बात रहती है राजस्थान वालों को, यूपी वालों को, मध्य प्रदेश वालों को, क्योंकि जो महाराष्ट्र है वहाँ तो गोवा से होते ही आएगा और गोवा में कल ही मानसून पहुँच गया था। इसी के साथ उत्तराखंड वालों को भी ज़रूरत तो होगी, काफ़ी अच्छा ठंडा इलाका है, लेकिन इतना भी नहीं। हिमाचल प्रदेश वाले भी इंतज़ार करेंगे ही मानसून का। तो हरियाणा, चंडीगढ़, पंजाब को तो आवश्यकता ही है। दिल्ली एनसीआर में काफ़ी अच्छी बारिश हो रही है कई दिनों से। अब अभी हाँ, जो ये तो बात हो गई मानसून के बारे में, अब हम सभी राज्यों की बात कर लेते हैं कि कहाँ पर कैसी बारिश हो रही है। दिल्ली एनसीआर वालों के लिए काफ़ी खुशखबरी वाली बात है कि आंधी मौसम मानसून काफ़ी दिनों से बना हुआ है, काफ़ी अच्छा मौसम सुहावना रह रहा है और काफ़ी अच्छी बारिश और काफ़ी अच्छी ठंडी हवाएं चल रही है, या कह सकते हैं आंधियाँ चल रही है। बात की जाए अब राजस्थान की, तो राजस्थान में भी काफ़ी अच्छी बारिश काफ़ी दिनों से देखने को मिल रही है। जो भी राजस्थान के निवासी है वो सोच रहे होंगे कि यह जो बारिश है वो मानसून की बारिश है, तो आप गलत सोच रहे हो। यह सिर्फ डिस्टर्बेंस यानी कि विक्षोभ की तरफ से आई हुई बारिश ही है। जी हाँ, यह एक छोटे से विक्षोभ से बारिश आ रही है काफ़ी दिनों से, यानी कि पिछले अगर 4 दिनों से या 5 दिनों से बात की जाए तो राजस्थान में बादलों की आवाजाही दिन भर लगी रहती है और जो धूप है वो भी बहुत ही कम खिलती है, यानी कि ना के बराबर। काफ़ी अच्छा दिन भर मानसून रहता है। ये राजस्थान की बात हो गई।
उसके बाद राजस्थान में आज आंधियाँ भी कई जगह देखने को मिली और बारिश कल भी देखने को मिली थी। और बताया जा रहा है कि आज रात तक फिर मानसून बारिश दे देगा। यहाँ पर मानसून नहीं कह सकते, मौसम कह सकते हैं, क्योंकि मानसून अभी दूर है राजस्थान से। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो अगले, जैसा कि मैंने कहा था कि पहले बताया जा रहा था 27 जून को बिहार में मानसून आएगा, उसके बाद 30 या 1 जून तक या फिर उसी दिन अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश में दस्तक की तो वो 27 जून को ही देने वाला था। यानी कि अगर बात की जाए मानसून की, अब उत्तर प्रदेश में आज 22 जून शनिवार है और कल 23 जून रविवार है। 23 जून रविवार को ही मानसून पहुंचने वाला है उत्तर प्रदेश में। जी हाँ, आप लिख के रख दीजिए, क्योंकि जो मानसून की स्पीड वो काफ़ी तेज़ है और ये हर दिन एक राज्य को पार करने की स्पीड भी रख देता है। अभी काफ़ी अच्छी स्पीड होने के कारण यह बिहार में पहुंच गया है। अब कल देखते हैं इसकी स्पीड पर ब्रेक लगता है फिर एक्सीलरेट यानी कि तेज़ हो जाती है, देखेंगे ये तो कल ही। लेकिन मैं बता रहा हूँ जो मौसम विभाग की रिपोर्ट कह रही है वो कल या फिर परसों में उत्तर प्रदेश में भी पहुंच जाएगा, क्योंकि अभी बिहार में दस्तक दी है, बिहार पूरा बाकी है, उसके बाद उत्तर प्रदेश की तरफ आने ही वाला है। उत्तर प्रदेश की तरफ आने के बाद राजस्थान वालों को काफ़ी ठंडक मिलेगी, लेकिन हालांकि ठंडक ही है। उसके बाद अगर बात की जाए और मानसून की और मौसम की, तो मौसम के लिए एक और डिस्टर्बेंस यानी एक और विक्षोभ तैयार हो चुका है। इसके बाद जो विक्षोभ बना हुआ है वो कश्मीर की तरफ से यानी पश्चिम की तरफ से आ रहा है। ये पश्चिमी विक्षोभ यानी कि जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है ये आएगा और दिल्ली, एनसीआर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ तक अच्छी बारिश और अच्छी आंधी लेकर आएगा, ये कहा जा रहा है मौसम विभाग द्वारा। ये जो भी वीडियो था आज दिन भर का एनालिसिस था और मौसम पूर्वानुमान की जानकारी थी। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और बहुत ही पसंद आया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपके शेयर जो है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और आपके शेयर ज़्यादा लोगों तक पहुँचानी चाहिए, क्योंकि ये वीडियो शेयर करेंगे तभी तो आपकी जानकारी दूसरों तक पहुंच जाएगी। और आपके शहर की जानकारी तो हम लेकर आते ही रहेंगे। अपने शहर का नाम कमेंट में ज़रूर दे दीजिएगा ताकि हम अगले वीडियो में आपके शहर को भी कवर कर सके, आपके शहर का भी तापमान बता सके। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।